संत इसे ही समाधि कहता है। जहां तुम्हें देह भान खत्म हो जाए और जहां समय शून्यता आ जाए वही समाधि। सब समाधान हो गया, कोई तकलीफ ना रही, कोई दुख ना रहा, कोई कष्ट ना रहा, कोई रोग ना रहा, कोई दर्द ना रहा। जहां सब समस्याओं का समाधान हो गया, कोई चिंता नहीं, कोई तनाव, उसे ही समाधि कहते हैं। प्रणाम बाबा जी। बाबा जी, आपने एक प्रवचन में, माधव पांडे के प्रवचन में कहा था कि पागल हो जाओ, मूर्ख मत बनो। बाबा, जब से मैंने ये प्रवचन सुना है तब से इन दोनों बातों के बीच में भेद नहीं कर पा रही। अंकाक्षा सेतिया, डरती हूं कि कहीं बाबा गुड़ गोबर न कर दे। माधव पांडे कि आपने अच्छी तसल्ली की, मूर्ख मत बनो, पागल बन जाओ, इन दोनों में क्या अंतर है बाबा? गुड़ गोबर तो मैं अब भी करूंगा, लेकिन सवाल बिल्कुल जायज। मूर्खों के बारे में तो बात करना मैंने कब से शुरू किया था, और आप जानते हैं मूर्ख तो मूर्ख होते हैं। जैसे मोरनी मोर के आंसू पी के गर्भवती होती है, ये मूर्ख था। रावण से टेलीफोन लगा दिया, ये मूर्खता है। प्याज और लहसुन खाने से हनुमान भाग जाते हैं, ये मूर्खता। राम लला आएंगे, ये मूर्खता है। तो पागलपन क्या है? पागलपन और मूर्खता के भीतर जमीन आसमान का फर्क है, मेंटल स्टेट के अंदर। पागलपन मजेदार चीज है और मूर्खता शर्मनाक है। दिमाग का जिसका दीवाला निकल जाता है वो ऐसी मूर्खता ही करता है। पागलपन आनंद की एक सीमा है, कई बार आनंद का अतिरेक हो जाता है या भावनाओं का अतिरेक हो जाता है, उसको पागलपन कहते हैं। गल मुकिना सजन नाल मेरी, गल मुकिना सजन नाल मेरी, रब तेरी रात मुक गई, गल मुकिना। अज प्यार वाली गल भी न छेड़ी, अज प्यार वाली गल भी न छेड़ी,
रगाए तेरी रात मुक गई, गल मुकी ना। तेरा किसी जांदा साडा लथ जांदा चावे, तेरा किसी जांदा साडा लथ जांदा चावे। अज दी जी रात देंदा थोड़ी जी वधावे, तेरा किसी जांदा साडा लथ जांदा चावे। अज दी जी रात देंदा थोड़ी जी वधा दे, तेथों होई ना तेथों होई ना एडिक दलेरी, तेथों होई ना तेथों होई ना एडिक दलेरी। रब्बा वे तेरी रात मुक गई, अज प्यार वाली गल भी ना छेड़ी, रब्बा वे तेरी रात मुक गई, तेथो होई ना एडिक दलेरी। ये पागल तेरा किसी जांदा साडा मुक जांदा चा, तेरा क्या जाता था हमारा चाव खत्म हो जाता। कितने वर्षों से इंतजार किया था कि तू आएगा और तू आया भी, और अभी तो प्यार वाली बातें शुरू भी नहीं की थी। तेरी रात मुक गई, तेथो होई ना एडिक दलेरी, तेरा किसी जांदा साडा लथ जांदा चावे। अज दी जी रात देंदा थोड़ी जी वधा, तेथो होई ना तेथो होई ना एडिक दलेरी। रब्बा वे तेरी रात मुक गई, गल मुकी ना गल मुकी ना सजन नालू मेरी। रब्बा वे तेरी रात मुक गई। ये पागलपन है, अभी तो प्यार वाली बातें शुरू भी नहीं की थी और तूने जाने की जिद भी ठान ली। अभी ना जाओ छोड़ कर ये दिल अभी भरा नहीं, अभी ना जाओ छोड़ कर ये दिल अभी भरा नहीं। ऐसा ही होता है,
अगर उस रस ने तुम्हें पागल ना किया तो समझो तुम कहीं और उलझे हुए हो। और रस जब आएगा तूफान की तरह आएगा, भीषण तूफान की तरह आएगा और तुम्हें गर्भ में ले लेगा और तुम अपनी होश खो बैठोगे। अब भला ये होश की बातें हैं? ते तो हो ही ना एडी की दलेरी, इतनी भी दलेरी नहीं कर सका। तेरा किसी जानता साडा मुक्के जानता चाव क्या जाता था तेरा, हमारा चाव खत्म हो जाता पूरा हो जाता। आज दीजिए रात दिन दा थोड़ी सी बदाव, थोड़ी सी और बढ़ जाती आज की रात तेरा क्या जाता था। पर ते तो हो ही ना एडिक दलेरी, बड़ा कायर निकला, बड़ा कायर निकला, इतनी भी दलेरी नहीं। बड़ा मुश्किल जन्मों के बाद वो प्रियतम मिला था, और तू इतनी भी दलेरी ना कर सका कि थोड़ी सी रात और लंबी कर देता, तेरा कुछ न जाता था। तेरा किसी जांदा साडा मुक जांदा चावे, हमारा चाव खत्म हो जाता है। अज तीजी रात देंदा थोड़ी जी वदा, अगर आज की रात थोड़ी सी बढ़ा देता, पर तू तो कायर निकला, तू तो इतनी दलेरी ना दिखा सका। तेथो होई ना, ओ तेथो होई ना एडिक दलेरी, क्या भावे तेरी रात मुक गई, गल मुक्की ना सजन डालूं मेरी, रब है तेरी रात मुक गई। जय पागल बना है, मैं राम का रोल किया करता था, जिस पंचवटी से सीता का हरण हुआ था, उसको रहना देता, पंचवटी तेरी छाती न फटी, मेरी प्राण प्रिय का हरण तूने कैसे देख लिया, तेरी आंखें न फूटी, तेरा कलेजा न जला, तू जलकर खाक न हो गई, तूने मेरी प्रियतमा को हरण करते देखा। गोदावरी से पूछता, हे माँ गोदावरी, तूने मेरी तेरे पानी जैसी शीतलता दी है, वो प्रिय दर्शनी सीता कहीं देखी है, भावरों से पूछता, तुम तो डाल डाल फूलों फूलों पे लहराते रहते हो, कहीं तुमने मेरी कुछ मांगी सीता तो नहीं देखी। धरती को पीट लेता, तेरे पे तो चल के गई होगी वो विदेही, तूने मेरी सीता की पग ध्वनि नहीं सुनी। कलकल करते झरनों से पूछता, ए झरनों तुम बोलते क्यों नहीं, तुम खामोश हो, ए चांद तारो तुम मेरी प्रिय की
हरण का चित्रण मुंह कबने देखते रहे। तुम्हारी आंखें रोई नहीं, तुम्हारा कलेजा फटा नहीं, वृक्षों से पूछता, पत्तों से पूछता, लिपट लिपट के पूछता, बताओ, हवाओं से पूछता, लताओं से पूछता, कहां है मेरी प्रियदर्शन सीता, प्राणों से प्यारी सीता कहां? लेकिन सब खामोश, मुझे पता है विपत्ति काल में तुम कोई काम ना होगे, और मैं उल्हाने देता हूं, ताने देता हूं, मेरी प्रेसी का हरण हो रहा था और तुम मूक दर्शक बनकर देख रहे थे, तुम्हारी अंधी आंखें जैसे कुछ देख नहीं पा रही थी, तुम्हें जरा भी अफसोस न हुआ? पंचवटी तू जलकर खाक न हुई? वैदेही के हरण पर तेरी छाती न पटी? यह पागलपन होता है, इसलिए संत की भाषा कभी कभी पागल जैसी नजर आएगी आपको। वो बिछोड़े की रातें तो इतनी लंबी कर देता था कि बीते न बताई जाती थी, और आज जब ये मिलन का सबब आया तो तूने रात इतनी छोटी कर दी। तुझे जरा भी लज्जा ना आई? ऐसे ऐसे उलाहने उठते हैं जबकि रात ना छोटी होती है ना बड़ी होती है। उस मिलन की घड़ी में वक्त का आभास नहीं होता, वक्त का आभास खो जाता है, देहभान खो जाता है, इसलिए लगता है अभी अभी तो आई हो, अभी अभी तो आई हो, बहार बन के छाई हो, अभी अभी तो आई हो, अभी अभी चल दी। विरह की रातें बड़ी लंबी होती और मिलन की रातें रातें वही होती हैं लेकिन छोटी हो जाती हैं, तुम्हें पता नहीं चलता, इसे ही पागलपन कहते हैं। और परमात्मा से उलाहने देता है, क्या तुमसे इतना भी नहीं बन पड़ा? थोड़ा रात को बढ़ा देते, आज ही की तो रात मांगी थी। फिर कभी रातें छोटी कर देता, आज की रात थोड़ी सी बढ़ा देता, तेरे से इतना भी साहस नहीं दिखाया गया। तेरा किसी जांदा साडा मुक जांदा चावे, अज दी जी रात देंदा थोड़ी जी वधावे, तेथों होई ना
तिथ होई न एडिक दलेरी, होई ना तिथो होई न एडिक दलेरी। रबा वे तेरी रात मुक गई, गल मुकी ना सजन नाल मेरी। सजन से बात कभी खत्म नहीं होती, वो मिलन की घड़ी ऐसी है। रात कितनी भी लंबी हो जाए पल भर में बीत जाती है, मिलन की घड़ियां ऐसी होती हैं, वहां वक्त होता है। संत इसे ही समाधि कहता है, जहां तुम्हें देह भान खत्म हो जाए और जहां समय शून्यता आ जाए, वही समाधि। सब समाधान हो गया, कोई तकलीफ ना रही, कोई दुख ना रहा, कोई कष्ट ना रहा, कोई रोग ना रहा, कोई दर्द ना रहा। जहां सब समस्याओं का समाधान हो गया, कोई चिंता नहीं, कोई तनाव नहीं। उसे ही समाधि कहते हैं। तो रात क्यों खत्म की तूने मिलन की, बा मुश्किल तो आई थी। अज प्यार वाली गल भी ना छेड़ी, अभी तो शुरुआत भी नहीं की थी, अभी तो पहला अल्फाज भी मुख में से नहीं निकला था और तूने झट से सूरज निकाल दी। अज प्यार वाली, हाँ, अज प्यार वाली गल भी ना छेड़ी, रब तेरी रात मुक गई, गल मुकी ना गल मुकी ना सजन नाल मेरी, मेरी रबा वे तेरी रात मुक गई। ये पागलपन है, तेरा किसी जांदा सांडा लथ जांदा चावे, आशिक की बातों को सुनकर आंखों से अश्क टपकने लगते हैं। यही तो मीरा के भजनों के भीतर दर्द है। यही तो प्रेमियों के शब्दों के भीतर दर्द है। इसमें थोड़ा सा पागलपन होता है, वो पागलपन ही रुलाता है। लेकिन मूर्खता में तुम्हें रोना नहीं आएगा। मूर्खता में तुम्हारी बुद्धि काम करती है, समझदारी में भी तुम्हारी बुद्धि काम करती है, लेकिन उस रहस्य के भीतर जब तुम प्रवेश कर जाओगे, उसका आनंद तुम्हें पागल कर देगा और तुम ऐसे ही बातें करोगे। पंचवटी, तूने ये दृश्य अपनी आंखों से देखा, मेरी कुस मांगी सीता का हरण अपनी आंखों से देखा, तेरी छाती न फटी। और धाड़ मार मार के रोता, छाती पीट पीट के रोता, कहां है बताओ। इसे पागलपन कहते हैं। अरे तुम्हारी एक्टिंग से नहीं आता, ध्यान रखना, या भीतर के उस आंतरिक तर से आता है जहां तुम स्वयं विद्यमान।
जिस घड़ी वो वक्त आता है, जब मिलन की घड़ी आती है, तुम उसके करीब पहुंचते हो। तुम्हारी चाहत ये होती है कि ये पल कभी खत्म ना हो, ये बीत ना जाए, ये घड़ियां चलती ही रहे, आजीवन चलती रहे। बड़ा रसीला है इसका स्वाद। आत्मा के रोए रोए को, शरीर के रोए रोए को, मन के रोए रोए को तृप्त कर जाता है। ना शरीर का कष्ट रहता है, ना मनस का संताप रहता है, ना आत्मा भूखी रहती है। तुम उस तल पे पहुंच जाते हो। और फिर अगर तुमसे कोई छीन ले वो, फिर तुम ये अल्फाज ना कहोगे तो और क्या कहोगे? तुम यही कहोगे, अरे परमात्मा तू इतना कायर था, मुझे पता नहीं था। तीर्थ हो ही ना, तीर्थ हो ही ना, एडिक दलेरी रबावे तेरी रात मुक गई, गल मुखी ना सजन नाल में, कभी खत्म भी नहीं होगी। जब उस सजन के पास जाओगे कहीं किसी तरीके से, तुम वहां चले गए, बस एक बात का ख्याल रखना, फिर तुम में और पागल में कोई फर्क नहीं रहेगा। उस तल पर जाने वाला प्रत्येक व्यक्ति पागल हो जाता है, लेकिन वो पागलपन बड़ा प्यारा है। मूर्खता तो दुख देती है, पागलपन आनंद देता है। तुमने देखा कभी बच्चे का पागलपन? बच्चे में इतनी समझ नहीं होती, इनोसेंट। इसलिए ईसा ने एक शब्द कहा, ओनली दे विल एंटर इन माई गॉड्स किंगडम हु विल बी इनोसेंट जस्ट लाइक अ चाइल्ड। मासूमियत चाहिए बच्चे जैसे। और उसकी बहुत सी बातों पर माँ बाप हंसते हैं, तुम हंसो। एक बच्चा सीख रहा था पंजाबी, ओड़ा आड़ा, जब ईडी डालने लगा आगे आगे दीवार, तो ईडी डालने के लिए थोड़ी सी लकीर तो लगा दी, अब ईडी डले। पिताजी से कहने लगा, बापू एक कंध आ गई, मेथो ईडी नहीं लिखी जाती, ये दीवार आ गई, मैं ई नहीं लिख सकता, ईडी नहीं लिख सकता। तो बापू कहने लगा, बेटा दूसरी कतार से शुरू कर ले ईडी, ये तो दीवार आ गई। तो बच्चा कहने लगा, बापू ये दीवार टा दे, मैं ईडी लिखनी है, मैंने ईडी लिखनी है, ये दीवार को डा दे। बापू कहने लगा, बेटा ये दीवार नहीं डेगी, ये पक्की। तो बच्चा कहने लगा, बापू लोग तो अपने जवाकों वास्ते तमंजला मैल ढा लेंदे ने, तू क्या दीवार नहीं ढा सकता? लोग अपने बच्चों के लिए तीन मंजिले मकान ढा देते हैं, तो एक द्वार नहीं ढा सकता? ये पागलपन है। मैंने ईड़ी लिखनी है, द्वार मटाओ। बच्चा और संत और प्रेमी एक ढंग से बिल्कुल समान होते हैं। तीनों में एक गुण मिलता है,
बगुण है पागलपन का, भक्ति में भी पागलपन होता है। पर इस पागलपन में बड़ा रस है। ये पागलपन तुम्हें दीवाना कर जाता है, लेकिन मूर्खता तुम्हें बेगाना कर जाती है, तुम अपने आप में नहीं रहते। पागलपन तुम्हें दीवाना कर जाता है और मूर्खता तुम्हें बेगाना कर जाती है। तुम अपने आप के नहीं रहते, तुम अपने आपे में नहीं रहते, तुम मेंटल बैलेंस खो देते हो। तो फिर तुम उलाहना देते हो, यह प्रेमी के लक्षण है। प्रेमी उलाहना देता है, याद कराता है। आवन कह गए आवन कह गए अजहुना आए ली नाही मोरी खबरिया, ली नाही मोरी खबरिया, मोहे भूल गए सांवरिया। दिल को दिए क्यों दुख विरह के, हालांकि दुख विरह के तुम खुद को देते हो, लांछन उस पर रख देते हो। दिल को दिए क्यों दुख विरह के, छोड़ दिया क्यों आस दिखा के, छोड़ दिया क्यों आस दिखा के, आस दिखा के ओ बेदर्दी, आस दिखा ओ बेदर्दी, फिर ली काहे नजरिया, फिर ली काहे नजरिया, भूल गए सांवरिया, भूल गए सांवरिया। हालांकि सच कुछ और होता है, तुम ही उससे दूर जाते हो। वह तो स्टिल है, वह तो जहां है वहीं है। वस्तु ठोर की ठोर दादू कहते हैं, तुम ही हिल जाते हो, तुम ही दूर चले जाते हो और कसूर उसका निकालते हो। तोड़ दिया क्यों महल बना क्यों, और तुम झगड़ा भी करते हो, किसकी गलती है ये पता नहीं।
नैन कहे रो रो के सजना, नैन कहे रो रो के सजना, देख चुके हम प्यार का सपना, देख चुके हम प्यार का सपना। प्रीत है झूठी प्रियतम झूठा, प्रीत है झूठी प्रियतम झूठा, झूठी है सारी नगरिया, झूठी है सारी नगरिया, मोहे भूल गए सांवरिया, भूल गए सांवरिया, आवन कह गए अज होना आए, आवन कह गए अज होना आए, लीना ही मोरी खबरिया, महबूब गए सांवरिया, भूल गए सांवरिया। धन्यवाद।